ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون سب تعریف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جس نے ہم سب کو اس ماہ مبارکہ کے عظیم اور آخری گھڑی میں پہنچایا ہے اور ہر قسم کی نیکیوں کو انجام دیتے ہوئے ہر قسم کی برائیوں کو چھوڑتے ہوئے اور اپنا رشتہ اللہ سے جوڑتے ہوئے ہر کانٹوں کے بیچ میں اپنا راستہ صاف کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس عظیم ماہ اور اس کی برکتوں اور سعادتوں کو پانے کے واسطے اپنے دامن کو ہر جگہ بچاتے رہے اور بچنے کی ہر ممکن کوشش کرتے رہے۔ اللہ تبارک و تعالی مبارک فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی اس عظیم نیکیوں کے موسم بہار میں اس کے بعد بھی ہمارے اندر عزم اور ارادے کو اللہ مضبوط فرمائے، آمین۔ بعدہ بے شبہ درود و سلام کا تحفہ نازل ہوں تاجدار مدنی احمد مصطفیٰ سید الانبیاء نبی معظم رسول محتشم سرور کونین سردار بطحہ صاحب حوض کوثر رسول ثقلین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذاتی گرامی پر، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کے لیے نہیں بلکہ پورے انس و جن کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے بڑی ہی عظیم اور مبارک ہستی، جن کو اللہ تعالی نے معصوم عن الخطا اور ہر قسم کی تمام برائیوں سے بچاتے ہوئے اس دنیا کے لیے اللہ تعالی نے انسانوں کے واسطے ہدایت کا جھرنا بنا کر کے بھیجا، صحیح راستے کے پروانے بننے اور بنانے کے واسطے
अल्लाह तबारक व तआला ने उस नबी को भेजा। हम उस नबी को यकीनन अपने दिल से और अपने जानो जिगर से मोहब्बत करने वाला बने, उनकी इताअत करने वाला बने, उनकी तालीमात को अपने जाने जिगर में बसाने वाला बने और उनके फॉलो करने में, उनके फॉलोअर बनने में ज़र्रा कहीं पर कोताही और गलत फहमियों का शिकार हरगिज़ हरगिज़ ना बने। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को ऐसे नबी की अपने जानो जिगर से इताअत करने की तौफीक नसीब अता फरमा, आमीन। इस्लामी भाइयों और साथियों, मैंने कुरान मजीद की एक आयत पढ़ी है, इस मुनासिबत से अल्लाह तबारक व तआला के आज रमज़ान मुबारक के इस आखिरी घड़ी में हमारा मौजू है, हम रमज़ान के बाद क्या करें, रमज़ान के बाद क्या करें। एक बहुत बड़ा सवाल है अपने आप में, हर इंसान की अपनी ज़ात से ये सवाल करने के लिए है। हर आदमी अपने अंदर ये झांक करके देखें और अपने आप से सवाल करें, कोई मौलवी, कोई मुल्ला, कोई मुफ्ती, कोई अल्लामा से नहीं। जब आदमी अपने आप से सवाल करने में लग जाता है, अपने आप से क्वेश्चन करने में लग जाता है, तो उसका ज़मीर की तरफ से आवाज़ आती है, उसकी ज़मीर की तरफ से ये आवाज़ आती है, ये सदा मिलता है कि नहीं तो अच्छा बन गया है, उसके ऊपर तू साबित कदम रह, तू नेक बन गया है, तू नेकी के रास्ते को हमेशा इख्तियार किए रह, तू मस्जिद में जाने वाला बन गया है, मस्जिद में जाने वाला हमेशा बने रह, तुम तकबीर ओला के साथ नमाज पढ़ने वाला बन गया है, यकीनन इस मनहज को और इस पैगाम को अपने अंदर कायम किए रख। उसके ज़मीर की तरफ से आवाज़ आती है कि तूने महीना भर बहुत अच्छा सदका और खैरात कर चुके हैं, किसी भी आदमी को अगरचे जेब में 10 ही रुपये हैं लेकिन उसमें से 5 रुपये देने वालों में से बन गया है, इस काम को तुम बाकी रख और आगे लेके चलता रह। उसकी ज़मीर की तरफ से ये आवाज़ आती है, उसके दिल की, उसके सीने के अंदर से ये आवाज़ आती है कि अल्लाह के बंदे, तू पहले झूठ बोलता था लेकिन अब झूठ से बच गया है, इसी तरह आप सच्चों में अपना नाम शुमार करके रख। उसके ज़मीर की तरफ से आवाज़ आती है कि अल्लाह के बंदे, तूने अपने आँखों में पर्दा डाल लिया। कौन से पर्दा? हया का पर्दा डाल लिया। हया का पर्दा के मतलब ये है कि तुमने कभी बुराई की तरफ पूरे रमज़ान देखने की कोशिश न की। अल्लाह के बंदे, तुम्हारे सामने, तुम्हारे नज़रों के सामने चाहे कितने ही सीन आ जाए, कितने ही बड़ा मनाजिर देखने के लिए नौबत आ जाए, अपनी आंखों से ये कह, तेरा ज़मीर बोलेगा कि नहीं, अब ऐसे सीन की तरफ नहीं देखना, क्योंकि हम रमज़ान में सुन चुके हैं तो अब सीन की जरूरत नहीं है। उसके ज़मीर की तरफ से आवाज़ आती कि अल्लाह के बंदे, तुमने जैसे ही रमज़ान मुबारक के चांद को देखा क्या किया? हमारे पास कितने माल हैं, कितने मनसब हैं, कितने जाहो जलाल हैं, कितने गोल्ड हैं, कितनी जायदाद हैं, घर के किराए कितने आते हैं, गाड़ी के किराए कितने आते हैं, और तिजारत की तरफ से हमारे साल भर में कितना अमाउंट आके हैं, खर्च हो गया जाने दो, अभी स्टॉक कितना है। आपने उसको पेन पेपर उठा करके, और पेन पेपर उठाने के बाद आपने अपने आप से पूछा, अपने नफ्स से पूछा, और उसके तरफ से ये जवाब
मिला और ये आपके दिल की आवाज आई कि आपके माल में से 2 लाख 2.5 लाख 10 लाख की 20 लाख एक एक आदमी को माशाल्लाह कितने बड़े बड़े पैमाने में ज़कात निकलती है। उसके दिल की तरफ से आवाज़ आई और उसने ज़कात निकाल दी, ज़कात निकाल दी। तो उसके दिल की तरफ से आवाज़ आती है, उसकी आत्मा उसकी रूह ये कहने पर मजबूर होती है कि जब तुमने अपनी मेहनत की माल में से इतना खतीर रकम आपने निकाल दी, अल्लाह के बंदो अब तुम इसी के ऊपर मुसिर रहो, इसी के ऊपर कायम रहो। उसके नफ्स और उसके दिल की तरफ से आवाज आती है। और इसी तरीके से उस बंदे के दिल से यह आवाज आती है कि यकीनन कोई आदमी एक लम्हा के लिए भूख और प्यास नहीं रह सकता था, लेकिन उस बंदे खुदा उस मर्द मोमिन के अंदर पूरे महीने में बेचारे धूप तपिश और इसकी टेम्परेचर को बर्दाश्त करते हुए सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजा, उसकी खुशनुदी, उसकी जन्नत की तलब में और रब्बुल आलमीन की रहमत के रगबत में अपने आप को इस फील्ड पर उतारा। इसलिए उसकी ज़मीर की तरफ से आवाज़ आती कि अल्लाह के बंदे अब तुमने इस भूख को एहसास कर लिया है, इसलिए अब गरीबों की दुख भी एहसास करने वाला बन जाओ और कभी मुकरना नहीं और कभी पीछे हटना नहीं, कभी मुकरना नहीं और कभी पीछे हटना नहीं। तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उस बंदे के दिल में ये सारे नुक्ते और ये सारे पॉइंट आ जाते हैं और उसका दिल खुद उसको जवाब देता है। मेरे नौजवानों, मेरे बच्चों और मेरी ख्वातीन, यही तो पैगाम हम लिए हैं। इसीलिए हमारा मौजू ये सुखन या हमारा जो बोलने का मकसद है कि रमज़ान में हम अल्हम्दुलिल्लाह इतना बेहतरीन समय को पाया, इतना बेहतरीन लम्हात को पाया और हमने अपने आप को एक बेहतरीन और मुकर्रम और मुबारक इंसान बना लिया, तो उसके बाद हम ये करें कि उसके बाद हम उसी के ऊपर कायम रहें, रमज़ान के बाद भी कायम रहें। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर ये पैगाम दिया है, वइस्तअज़ना रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। देखो क्या पैगाम दिया है, कितना बेहतरीन नुस्खा सुनाया है। मोमिनो, हमारा दिल तो बिल्कुल उमड़ आना चाहिए, हमारे अंदर की रूहानी कैफियत अल्लाह की कसम जिस तरीके से एक मुर्दा जमीन, एक बंजर जमीन, जब उसके अंदर पानी को सैराब किया जाता है, उस जमीन को पानी पिलाया जाता है, तो जमीन पानी पी लेती है और हजम नहीं कर देती, बल्कि अपने अंदर के घास फूस और जितनी भी चीजें होती हैं वो जमीन की खासियत है, पानी पी लेती है, लेकिन पानी पीने के बाद उसका जो रिजल्ट, उसका जो इफेक्ट है वो हरा भरा हो जाता है। कभी आप गौर करके देखो, अभी धूप का महीना है ना, धूप का महीना है, कितनी हरियाली जमीन खत्म हो गई, जहां पर हरा भरा रहता था वो खत्म हो गई, लेकिन जिस जमीन पर पानी पड़ रहा है, जो जमीन पानी पी रही है, वल्लाह बता रहा हूं, उसके पीठ पर, उसके सीने पर हरियाली दिखती है, चाहे खेती की हरियाली हो, घास की हरियाली हो, पौधों की हरियाली हो, बागात की हरियाली हो, चाहे इसी तरीके से फल फ्रूट की हरियाली हो, पानी लगने के बाद उसके जिस्म पर, उसकी पीठ पर हरियाली बाकी रहती है। हमारे अंदर ये सिफत होनी चाहिए कि हमने इतने महीना मुसलसल अल्लाह तबारक व ताला के इस ट्रेनिंग कैंप में हमने अपने आप को रखा, तो उसके मतलब ये है कि अब उसकी हरियाली हमारी जिंदगी की, फिर आइंदा रमजान तक ये हरा भरा रहना, फिर रमजान में मिला तो फिर उसके बाद आइंदा तक, यही तो कैफियत है हमारी जिंदगी की। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वइस्तअज़ना रब्बुकुम लइन कफरतुम लइन शकरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। क्या कहा, ये तंबीह है, अल्लाह रब्बुल आलमीन तंबीह कर रहा है, याद दिला रहा अल्लाह तबारक व तआला वो लेसन को, फिर से अल्लाह रब्बुल आलमीन याद दिला रहा है और क्या कहा,
लैन कफर तुम, अगर तुम कुफर करोगे, अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन को इनकार करोगे, अगर तुम अल्लाह तबारक व ताला को अपने पीठ पीछे फिर छोड़ दिया और सारे नेकियों को अपने पीठ पीछे रख दिया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें आगाह कर रहा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें मतनब्बे कर रहा है। और कहा लैन शकर तुम, अगर तुम शुक्रगुजारी करोगे अल्लाह रब्बुल आलमीन से, अल्लाह तबारक व ताला की रगबत और उसकी रहबत में करीब हो जाओगे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा ये शुक्रगुजारी करने की वजह से लाजीदन्नकुम, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें और अता फरमाएगा और मजीद अल्लाह तबारक व ताला देगा। लाजीदन्नकुम कितना देगा, उसका कोई पैमाना नहीं है, उसका कोई वजन का कोई आला पैमाना नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से कितना मिलने वाला है। अल्लाह रब्बुल आलमीन एक जुमले ही में पूरे सारे चीजों को समेट दिया, कहा लाजीदन्नकुम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ज्यादा देगा। कितने सारे ऐसे लोग हैं, कितने सारे ऐसे अहबाब हैं इस माह मुबारका को पा करके बेचारे रमजान की तरावी, रमजान की तरावी से इंसान ने यह हासिल कर लिया कि रमजान की तरावी हमें यह सबक दे गया कि अब हम साल भर के तहज्जुद गुजार बन जाएं, क्या बन जाएं, साल भर के तहज्जुद गुजार बन जाएं, साल भर के तहज्जुद गुजार बन जाएं। इसलिए मेरे भाइयों हमें यह सिखाया है, हमें यह तालीम दिया गया है कि हम रमजान की इबादत करने वाले नहीं है बल्कि हम रमजान के बनाने वाले की इबादत करने वाले। कितने सारे ऐसी चीजें हैं जो आती और जाती हैं, सूरज निकलता है डूब जाता है मेरे भाइयों, और रात आती है फिर खत्म हो जाती है, दिन का उजाला शुरू हो जाता है। इसी तरीके से कोई आदमी पैदा होता है और पैदा होने के बाद वो आदमी का एक अंतिम दिन आता और मर जाता है, खत्म। किसी आदमी के पास माल आया और माल आने के बाद 10 साल तक उसके पास माल बना, फिर 11वें साल में वो कंगाल हो गया, माना वो नहीं है। इसी तरीके से किसी आदमी के अंदर जिंदगी और कुव्वत और ताकत आती है, लेकिन एक दिन ऐसा आता है उसकी ताकत खत्म हो जाती है, उसकी आंखों की बिनाई खत्म हो जाती है, उसके अंदर सारे मालो मता और कुव्वत खत्म हो जाती है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला का वो दिन वो है जो अल्लाह हमेशा हई है कयूम है। रमजान आता आया और चले जा रहा है, लेकिन अल्लाह वो है जो रमजान फिर से लाता, फिर से लाएगा और कयामत के सुबह तक लाता रहेगा। इसलिए हम रमजान की इबादत करने वाले नहीं हैं, हम अल्लाह की इबादत करने वाले। इसीलिए बसा औकात कहा जाता है कि हम रमजानी मुसलमान ना बने, हम रहमानी मुसलमान बने। क्या बनना है हमें, रमजानी मुसलमान नहीं, हमें रहमानी मुसलमान बनना है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है वइबादुर रहमान अल्लदीन यमशूना अलल अर्द हुना वइजा खातबहुमुल जाहिलून कालू सलामा वल्लदीन यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा। ये रात बाकी है तो आदमी सजदे में गिरता है, तहज्जुद में लग जाता है, उसकी रातें गुजरती हैं दुआ के अंदर, जिक्र अजगार के अंदर। इसलिए मेरे भाइयों रमजान आया, अभी चंद दिनों में रमजान गुजर जाएगा, लेकिन वो आसमान बाकी रहने वाला है, वो जमीन बाकी रहने वाली है, और दिन भर के समा और दिन भर की सादतें और ये बरकतें बाकी रहने वाली। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्रगुजारी करते रहोगे। ऐसा नहीं कि एक महीना में शुक्रगुजारी में लगे रहे, सजदे में चले गए, कुरान मजीद की तिलावत में लगे रहे, दुआ पर दुआ करते चले गए, अल्लाहु अकबर। बाद लोगों को देखा हरम शरीफ की बहुत सारे वीडियोज और जाती तौर पर देखा गया है, कितने सारे ऐसे लोग हैं अंतिम और आखिर में अल्लाहु अकबर कोई मारे तो वैसा नहीं रोने वाला, कोई उसके जमीन को गजब कर ले तो वैसा रोने वाला नहीं, कोई आदमी उसके आदमी कि उसकी जायदाद को छीन लिए या उसकी आखिरी तकलीफ पहुंचे वैसा कोई रोने वाला नहीं, लेकिन क्या करता है अपने पेशानी को उसके गेट पर लगा करके इतने देर तक और इतने घंटों तक दुआ करता और आंसू बहाता जिसकी कोई हद नहीं। मेरे भाई हो मतलब यह नहीं कि आदमी बस आंसू बहा लिए घंटा दो घंटा खत्म। कहा रब्बुल आलमीन ने लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम मेरा शुक्रिया अदा करते रहोगे रमजान में भी और गैर रमजान में, रमजान में भी और 11 महीनों में भी मेरा शुक्र अदा करते रहोगे,
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया लाजीदन्नकुम, अल्लाह के बंदो मैं तुम्हें इतना दूंगा, इतना अता करूंगा कि तुम्हें गुमान तक भी नहीं है, ना गुमान नहीं कर सकते। अल्लाह अकबर, क्या क्या देगा अल्लाह रब्बुल आलमीन? सेहत भी अता फरमाएगा, माल भी अता फरमाएगा, आंखों में बिनाई भी अता फरमाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हर बुरी मौत से अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें हिफाजत फरमाएगा, हर बुरे रास्ते से बचाएगा। अल्लाह तबारक व तआला जानियों को भी जानी के रास्ते से बचाएगा, ऐसे चोरों और डकैतों को चोरी और चोर के रास्तों से बचाएगा। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का ऐलान है, ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से है। इसलिए अल्लाह के बंदो तुम शुक्रगुजारी करते रहो और अल्लाह रब्बुल आलमीन की समा पाते रहो, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमतें पाते रहो, अल्लाह रब्बुल आलमीन की फैजान अपने दामन तले समेटते रहो। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का ऐलान है। किसका ऐलान है? अल्लाह तबारक व तआला के। और अगर नहीं, अगर तुमने ऐसा नहीं की और अगर तुमने इस तरीके से हरगिज नहीं की तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वला इन कफर तुम, अगर तुम मेरे साथ एराज करोगे, अगर मेरे इनकार करोगे, मेरे दीन के इनकार करोगे, मेरी शरीयत का इनकार करोगे, एक महीना तुमने मेरे दीन का तुमने हासिल कर लिया और 11 महीने तुमने छोड़ दिया, झूठों में रहे, शराबी में रहे, जानी की लतों में फंसे रहे, इन अदाबी लशदीद, अल्लाह के बंदो मेरा अजाब बड़ा ही खतरनाक है। कितने ऐसे लोग हैं सजदे में गिर गए, दुआओं में लग गए, और पता नहीं कितने ऐसे लोग हैं जो अपने घरों में किट भी बना बना करके गरीबों और दुखित लोगों को दिए हैं। दिए नहीं दिए, देना चाहिए, मना नहीं है। मैं मुबारकबाद देता हूं उन लोगों को जो लोग कर चुके हैं, और जो आदमी अब तक कुछ नहीं कर पाए हैं अल्लाह के बंदों उसको समेटने और उसको लपेटने के बजाय अल्लाह के बंदों में तुम उन मालों को खर्च कर लो, अल्लाह के बंदों में। और याद रखना, मैंने ये बात पहले भी कही है मेरे भाइयों, सिर्फ मांगने वालों को फकीर और मिस्कीन लोग समझते हैं, सिर्फ मांगने वालों को हाथ फैला करके 10 रुपए दे दो, 50 रुपए दे दो, उसी को फकीर समझते हैं। मैं कहता नहीं मेरे भाइयों, मांगने वाला हकीकत में वो फकीर नहीं होता, लेकिन ना मांगने वाला बेचारे हया की दामन अपने अंदर डाल के रखता है। मांगे तो क्या समझेंगे, वो बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी बंदे को मेरे घर में भेज दे, किसी बंदे को मेरे घर में भेज दे, किसी किट देने वालों को मेरे घर में भेज दे, किसी कपड़े को देने वाले को मेरे घर में भेज दे, किसी सेमियों को देने वालों को मेरे घर में भेज दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन के बंदा कोई जाता है, वो किट ले करके दरवाजा बंद कर देता है और दुआओं में लग जाता है कि अल्लाह मैंने मांगा नहीं था, अल्लाह से शिकायत की थी, बंदे को भेज दिया, और दुआएं देने में लग जाते हैं। और आप 10-20 रुपए देने वाले कभी गौर करके देखो, आप अगर आपने 2 रुपया दे दिया और 2 रुपया देने के बाद जब आप पलट के जाते रहते हैं, वो बंदा ऐसा देखेगा, कहेगा ये तो मुझसे बड़ा फकीर है, मैं तो 10 रुपए दे देता हूं लोगों को, ये मुझे 2 रुपया दे करके एहसान कर रहा है। वो आपको बद्दुआएं देने वालों में से बन जाएंगे। लेकिन वो बंदा जो अपने घर में सजदा रेज होकर के अल्लाह रब्बुल आलमीन से शिकायत करते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगते हैं, अल्लाह से जो है मुजादला करते कि अल्लाह फलां को भेज दे, फलां को भेज दे, तो बंदा दुआएं देने में लग जाता है। मेरे भाइयों, वला इन कफर तुम, अगर तुमने इन कामों से रुगरदानी कर लिए, इन कामों से तुमने अपने आप को पीट फेर लिए, इन अदाबी लशदीद, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता मेरा पकड़ बड़ा खतरनाक है, मेरा पकड़ बड़ा खतरनाक। इसीलिए हदीस के अंदर अल्लाह तबारक व अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि कल कयामत के दिन बंदों के सामने अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा, अल्लाह तबारक व ताला कहेगा, मेरा फंदा, मेरा बंदा मैं भूखा था, तुमने खाना नहीं खिलाया, मेरा बंदा मैं नंगा था, तूने कपड़ा नहीं पहनाया, मेरा बंदा मैं प्यासा था, तूने पानी नहीं पिलाया। ये बंदा कहेगा या अल्लाह तू भूखा कैसे रह सकता, तू पूरी दुनिया वालों को खिलाने वाला है, पूरी दुनिया वालों को खिलाने वाला, भूखा कैसे रहता। कहते नहीं नहीं, बात वो नहीं है, बात दरअसल ये है कि मेरा फला बंदा अपने घर में लोटपोट कर रहा था, कोई देने वाला नहीं, कोई देखने वाला नहीं, अगर तुम उसको दिए होते तो आज तुम वहीं पर तुम मुझे पाते, कपड़े पहनाने वाले, पानी पिलाने वाले,
अल्लाहु अकबर। तो इसलिए मेरे भाइयों, हमें और आपको चाहिए कि इन जुमलों पर गौर करें और इन चीज़ों पर गौर करें और कभी भी अल्लाह तबारक व तआला के साथ नफरमानी और इसी तरीके से रुगर्दानी करने वाला ना बने। हमने पूरे महीने के रमज़ान को देखा और उसकी एक एक घड़ी, उसकी एक एक शहादतों को देखा, उसके लम्हात को देखा। कितने सारे ऐसे लोग हैं बेचारे जोहर में आए और जोहर में आने के बाद मस्जिद में ही रहे, रहते गए यहां तक कि मगरिब की नमाज पढ़ करके गए। मेरे भाइयों, मैं ये नहीं कहता कि आप आम दिनों में मस्जिद में उतना देर तक बैठे रहें, लेकिन अल्लाह के बंदे, आपके लिए आवाज दी जाती है हय्या अलस्सलाह। ए रमजान में जोहर से लेकर के मगरिब तक बैठने वालों, ए रमज़ान में उसके आखिरी अशरे में पूरी पूरी रात जागने वालों, और ए रमज़ान के मुसलमानों, यकीनन तुम सदका खैरात करने वालों और भूखे रहने वालों, तुम्हें ये नहीं कहा जा रहा है कि तुम इसी तरीके से साल भर भूखे प्यासे रहो, लेकिन जब जिसका वक्त है हाजिर हो जाओ, हय्या अलस्सलाह कहे तो नमाज के लिए हाजिर हो जाओ, जब इसी तरीके से रात का समा शुरू हो जाए तो तहज्जुद के लिए खड़े हो जाओ, जब ऐसे मिस्कीन और बेवा और कमजोर और कल्लाश लोग तुम्हारे सामने आए, अल्लाह की कसम पीठ फेर के जाने वाले मुझ से ना बनो, बल्कि उनको कुछ ताउन करने वालों में से बन जाओ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, लाइन शकर तुम, अगर तुमने अपनी सारी चीजों से अमली मुजाहरा कर लिया तो याद रखना मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन लाजीदन्नकुम, अल्लाह और ज्यादा अता फरमाएगा। लेकिन अगर अपने आप में डूब गए, वला इन कफरतुम, और एराज करने वाले हो गए, इनकार करने वाले हो गए, इन अदाबी लशदीद, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता मेरा पकड़ बड़ा खतरनाक है, पकड़ जाओगे अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहां हर एतबार से। इसलिए मेरे भाइयों, इन चीजों से हमें सबक हासिल करना चाहिए। एक ही सुराख में कोई मोमिन बार बार डंक नहीं खाता। आपने कितने सारे रमजान को पा चुके और फिर वही रवैया अगर बाकी रखे तो फिर वही होगा कि एक ही सुराख में हम बार बार डंक खा रहे हैं। और मोमिन के बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि एक सुराख में वो बार बार कभी डंक नहीं खाता। एक मरतबा अगर डंक खा लिया तो फिर जिंदगी भर हमेशा आखिरी सांस तक उसको याद रखता है। इसलिए मेरे भाइयों, इन चीजों को याद रखो। अल्लाह तबारक व तआला ने इन चीजों से सबक हासिल करने के लिए कहा है, और इसीलिए कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन्नल्लज़ीन क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मस्तक़ामू। अल्लाहु अकबर। हमने कितना कहा, ए हमारे परवरदिगार तू हमारा सुन ले, ए हमारे परवरदिगार तू हमारी बीमारी को दूर कर दे। कितने लोगों ने दुआ की, ए हमारे परवरदिगार मेरे माँ बाप पलंग के अंदर पड़े हैं, उनकी शिफाए कामेला और शिफाए आजला अता फरमा दो। मैं भी कहता हूँ अल्लाह, किसी एक के नहीं, दुनिया के अंदर जितने भी वालिदैन हैं, जितने भी दोस्त अहबाब हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन सारे लोगों को शिफाए कामिला शिफाए आजला अता फरमा, हर किस्म की बीमारियों को दूर फरमा दे, हर बेबस को अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें तो गैबी मदद अता फरमा दे। ये हमारा होना चाहिए। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि जो आदमी ये कहता है कि हमारा रब अल्लाह है, सुम्मस्तक़ामू, फिर वह आदमी बिल्कुल मजबूत के साथ कायम रहता है। सुम्मस्तक़ामू, मजबूत के साथ कायम हो गया। हमने कितने तोबे किए, ताक रातों में कितने दुआएं की, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़ाफ़ु अन्नी, हाथ उठा उठा के दुआएं की। अल्लाह अकबर। बाद लोग घर के कोने में, बाद लोगों को देखा कोई नहीं मस्जिद में कोने में बैठकर दुआ कर रहे हैं। ए इंसानों, और ये दुआ मांगने वालों, अपने दिल से पूछो कि ये दुआ के अंदर असर कितनी है। अपनी जुबान से आपने कितने मर्तबा तौबा कर ली कि अल्लाह ऐसा गुना नहीं करूंगा, ऐसी गलती नहीं करूंगा, तो इसका असर बाद में होना चाहिए, रमजान में नहीं उसके बाद भी होनी चाहिए। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मस्तक़ामू, आदमी उसके ऊपर कायम हो गया, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से अवार्ड मिल रहा आपको। ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, उस आदमी के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते आके कहते हैं, मलाइका कहते हैं, अल्लाह तखाफू, अब तुम क्यों डरता है, तुमने तौबा कर ली, अब तू क्यों डर रहा है, तो तुमने अल्लाह से मांग ली, अल्लाह रब्बुल आलमीन खुश हो गया, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजा हासिल हो गई। अल्लाह तखाफू, अल्लाह के बंदो अब मत डरो,
क्या कहता, अल्लाह के बंदो मत डरो मगर निडर नहीं होना, अल्लाह तखाफो तुम हरगिज हरगिज मत डरो, तुमने अपनी दुआओं के जरिया से और अपने सारे कामों के जरिया से अपने रब को खुश कर लिया है, अपने परवरदिगार को खुश कर लिया है, अपने पैदा करने वाले को खुश कर लिया है। अल्लाह तखाफो तो हरगिज हरगिज मत डरो, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ये आवाज आती है, फरिश्ते उन्हें कहते हैं ये पैगाम और कहते वला तहजनू और अब तुम गमगीन मत हो जाओ। मेरे भाइयों यहां क्या करते हैं, पहले बड़े ही गमगीनी के साथ दुआ करते हैं, फरिश्ते कहते हैं गमगीन मत हो, लेकिन बंदा रमजान गुजरने के बाद संगीन हो जाता है या तो रंगीन हो जाता है, है? कितने सारे ऐसे लोग हैं या तो संगीन हो जाते हैं या तो इसी तरीके से बड़े रंगीन हो जाते हैं। कितने सारे लोग हैं एक एक लम्हा को देख रहे हैं, अभी 3 दिन बाकी है फला सिनेमा और बला देखो। मेरे भाइयों मेरे नौजवानों ये हमारे लिए बहुत बड़ी आजमाइश की बात है, रमजान के आखिरी दिन ही कोई सिनेमा को रिलीज करते हैं ताकि ये टोपी वाले ये रमजानी मुसलमान ये मस्जिद में रहने वाले और इसी तरीके से ताक रातों में जागने वाले और उसकी शब्बेदारी करने वाले एक लम्हे में वाइट वॉश कर दें। इसको बोलते हैं रंगीन, इसको क्या बोलते हैं रंगीन। आप संगीन बन गए थे हर एतबार से, आपके खून में आपके जिगर में आपके आंखों में और आपके कानों में हर एतबार से अल्लाह के सिवा सारी चीजों के बारे में ताला डाल दिया आपने। लेकिन क्या हुआ, आप मेरे भाइयों रमजान के बाद रंगीन हो गए। भला बताओ कितने सारे ऐसे लोग हैं टिकट ऑनलाइन में बुक करते हैं, पूरा आज ऑनलाइन में ऑनलाइन में है, लेकिन याद रखो अल्लाह तबारक व तआला के आजाब ऑनलाइन नहीं ऑफलाइन है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का आजाब ऑफलाइन है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हुक्म देगा डालो इसको, इसने धोखा दिया अपने आप को, धोखा दिया इसने मां बाप को, धोखा दिया इसने अपने खानदान को, धोखा दिया अपने इसने अपनी बीवी को, धोखा दिया इसने अपने अहलो आयाल को, डालो इसको पकड़ो जहन्नम के अंदर डाल दो। अल्लाह अकबर, अल्लाह हम सबको इसे हिफाजत फरमाए। मेरे भाइयों रंगीन नहीं बनना है संगीन बनो। अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरिश्ते कहते हैं अल्लाह तखाफू वला तहजनू, क्यों डरते हो अल्लाह के बंदो और क्यों तुम गम खाते हो, गम खाते हो क्यों कि तुमने वो कैरेक्टर फेस कर दिया अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास, वो सारी चीजें फेस कर दी अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहां दरबार में। फरिश्ते आके कहते हैं मत डरो और गमगीन मत खाओ, गमगीन मत हो जाओ। और क्या करते हैं वअबशिरु बिल जन्नतिल लती कुंतुम तुअदून। अल्लाहू अकबर, हम कितने दुआ किए अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा दे, कितने मर्तबा कहें, सारे लोग मांगे कि नहीं मांगे, सब लोग जन्नतुल फिरदौस को मांगे कि नहीं मांगे, कितने मर्तबा मांगे होंगे, कितने मर्तबा मांगे होंगे। जन्नतुल फिरदौस फ्री फंड में नहीं है मेरे भाई, इतना मुफ्त में नहीं है जी, उसको मांगने वाले भी बड़ा केयरफुल होना चाहिए और उसके जगह में जाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बड़े सारे रुकावटें रखा है, बड़ी सारी रुकावटें रखा है। जहन्नम में जाने के लिए कोई रुकावट नहीं, मैंने बोला रंगीन बन जाओ, रंगीला बन जाओ, ऑनलाइन वाला बन जाओ, टिकट बुकिंग करने वाला बन जाओ, इसी तरीके से रमजान के बाद फिर रोडों में वही काम करने वाला बन जाओ, चले जाओ। लेकिन नहीं, उस जन्नत में जाने के लिए आपको मेरे भाइयों बहुत ही पापड़ बेलना पड़ेगा। जैसे आंसू आपने बहाए हैं रमजान में, एक एक शख्स एक एक असलाफ ऐसे हैं जिनकी जिंदगी मेरे भाइयों जिनकी जिंदगी अल्लाहू अकबर जिनकी जिंदगी सजदे में आंसू बहाने में और अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में अपने माल को खर्चा करने में लगा दिया। इसीलिए तो कोई ऐसा है जो हातिम ताई भी बन गए, अपने माल को लोगों के सामने पेश करने के लिए, अपने दस्तरखान में लोगों को खिलाने के लिए, इसलिए मिसाल दिया जाता हातिम ताई। मतलब क्या है, वो बड़े मेहमान नवाज थे, बड़े लगन लगा हुआ रहता था उनके घर में और लोगों को खिलाने और पिलाने के लिए कभी भी तैयार रहा करते थे। तो इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वअबशिरु बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुअदून,
और फरिश्ते आके कहते हैं अरे भाई आप क्यों डरते हो, देखो ये तुम्हारी जन्नत है, ये बशारत है, ये बशारत का पैगाम ले लो, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से मैं भेजा गया हूं। कौन तुम तो आदून, मौलवी बयान करते थे मिंबर रसूल के ऊपर कि अल्लाह के बंदों, नौजवानों और खवातीन, अजीज बच्चों और इसी तरीके से बुजुर्गों, मिंबरों से बताते थे अल्लाह के जन्नत बरहक है, अल्लाह के जहन्नम बरहक है, दुनिया की सारी चीजें अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास पेश की जाएंगी ये भी बरहक है, आपके एक एक लम्हा, आपकी एक एक चीज अल्लाह तबारक व तआला के पास पेश की जाएंगी। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरिश्ते कहते हैं अब वो सारी चीजें तुम्हारी खत्म, अब जन्नत के मुज़दा उसको सुना देते हैं, वअबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुआदून, खुश हो जाओ अल्लाह तबारक व तआला की उस जन्नत से जिसका तुम्हें रमजान में मौली साहब बताते थे, रमजान में मौली साहब बताते थे दुरूस के अंदर, खुतबात के अंदर और दीगर चीजों में बताते थे। इसीलिए मेरे भाइयों रमजान में हम बड़े ही सीरियस हो जाते हैं, और रमजान के बाद मेरे भाई रंगीन ना बन जाना, संगीन बन जाओ और मजीद अल्लाह तबारक व ताला के तकवा इख्तियार करने वाला बन जाओ। तो रब्बुल आलमीन ने कहा वअबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुआदून, यही तो है वो बदला जो तुमसे वादा किया जा रहा था, वादा किया जा रहा था। पता है हक काम करने वाले, हक बोलने वाले, हक पर अमल करने वाले, कुरान मजीद की तिलावत करने वाले, तहज्जुद गुजार और रमजान के रोजे रखने वाले मेरे भाइयों ऐसे होते हैं कोई दुश्मन भी उसको चट नहीं सकता, पानी में भी डूब नहीं सकता। मैं एक छोटा सा वाक्य आपको बयान कर देता हूं, काजी सुलेमान अलैहि रहमा अपनी जिंदगी के अंदर हक के सिवा कभी गलत बात बोले भी नहीं, किसी के लिए नहीं, ना बीवी के लिए, ना बच्चों के लिए, ना मस्जिद वालों के लिए, ना और यार दोस्त अहबाब के लिए, किसी के लिए नहीं। लेकिन उन्होंने ये पैगाम दिया था अपने मानने वालों को कि जब मैं मर जाऊंगा तो मुझे दफन नहीं करना, पानी पर मुझे छोड़ देना, क्योंकि समंदरी इलाके में रहने वाले थे, समंदरी इलाके में रहने वाले थे। और आपको मालूम है कि पानी के अंदर कितने बड़े बड़े मुझी जानवर हैं, एक नेवाला हम और आप नहीं बन सकते हैं उन जानवरों को, आधे नेवाला भी हमारे निगल लेते, डायरेक्ट डायरेक्ट निगल लेते। लेकिन जब कादी सुलेमान अपने अमल के ऊपर मुसिर और कायम और दायम रहे अल्हम्दुलिल्लाह, मर जाने के बाद नहला धोला करके उसको पानी के ऊपर डाल दिए, पानी का काम है कोई भी चीज डाले जाते तो पानी के अंदर डूब जाता है, लेकिन नहीं, उनकी कजात की वजह से, उनकी इंसाफ की वजह से और उनके अपने मानने वालों को कजिए सही फैसले करने की वजह से पानी में डाल दिए। लोग कहते हैं ता हद निगाह, जहां तक उनकी लाश पानी के हलकारों में जाते रहे, अल्लाह की कसम ऐसा मालूम हो रहा था जैसे कि कोई पलंग में सो करके हैं, उसके कफन के कपड़े देख रहे हैं, और ता हद निगाह चलते रहे चलते रहे, किसी मुझी जानवर ने चखा भी नहीं, किसी जानवर ने अपने लुकमा बनाया नहीं, और इसी तरीके से पानी के अंदर डूबा भी नहीं। क्या उनके ये इंसफा मुनसिफाना कजिया था। इसलिए मेरे भाइयों अपने आप पर रहम करो, अपने नजरों पर रहम करो और अपने आमाल के ऊपर रहम करो। ऐसा नहीं कि रमजान में मुसलमान हम हो गए पक्के और सच्चे और बाद में हम रंगीन बन गए, रमजान में बड़ा रमजानी बन जाते हैं और रमजान गुजरने के बाद फिर रंगीन बन जाते हैं, ऐसा हरगिज नहीं होना है। कितने सारे ऐसे लोग हैं जो बेचारे रमजान के चांद देखने के बाद वो दाढ़ियां भी या इसी तरीके से मोचियां भी नहीं काटे, क्यों? रमजान में अगर हम मोच ड्रेसिंग करेंगे, दाढ़ी अगर हम कट करेंगे तो रोजा खराब हो जाता। हालांकि ये नजरिया उनकी गलत है, जब आपने इतना कुछ सोच लिया था तो फिर रमजान के बाद रंगीन बनने की जरूरत नहीं थी, संगीन बन जाना था और आपको मजबूत बन जाना था। लेकिन यही रंगीनी आपके लिए मेरे भाइयों आपके लिए खतरा है और नुकसानदेह है। इस ताल्लुक से बड़ी सारी बातें हैं जो कहने की बातें होती हैं, इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों के बारे में कहा जो आदमी मजबूत हो गया, मुस्तहकम हो गया और इस्तेकामत पजीर वाला हो गया, तो ऐसे लोगों के बारे में कहा वअबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुआदून, क्यों गम खाते हो, क्यों परेशान होते हो, मत डरो और मत अब किसी को सुनने की जरूरत नहीं, जन्नत का मुजदा सुना दिए, ये तुम्हारा वादा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने करके रखा। एक दुआ याद रख लेना मेरे भाइयों, एक दुआ याद रख लेना,
रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना। दुआ क्या करते, ए अल्लाह मेरे दिल को, मेरे दिल को हरगिज हरगिज टेढ़ा ना कर देना, मेरे दिल को हरगिज हरगिज टेढ़ा नहीं कर देना, मेरे दिल में हिदायत आने के बाद हरगिज हरगिज मेरे दिल को टेढ़ा नहीं कर देना। रब्बना वफरिग अलैना सबरन वसब्बित अक़दामना। बल्कि ये सबर रमजान के महीने में जो सबर आपने किए हैं, कोई आपसे लड़ने के लिए आया, आप क्या बोले, मैं रोजे से हूं भाई, नहीं लड़ सकता, मैं आपसे बात नहीं कर सकता, आपने कहा। इसी तरीके से कोई आपको गाली दिया तो उसके साथ साथ आप गाली देने वालों में से नहीं, बल्कि आपने क्या कहा, मैं रमजान के रोजे रखने वाला हूं, मैं आपसे साथ लड़ नहीं सकता, गाली नहीं दे सकता। वसब्बित अक़दामना, तो इस चीज को अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करो कि हम रमजान के बाद रंगीन नहीं बल्कि संगीन बन जाने वालों में से रहेंगे और उसके ऊपर कायम रहने वालों में से बन जाएंगे, तब जाकर के रमजान आपके लिए फायदा है। मेरे भाइयों, एक बड़ी लंबी हदीस और बड़ी ही मुबारक हदीस है, मैं इंशाल्लाह फिर किसी मौके पे या फिर इसी तरह इंशाल्लाह ईद उल फित्र के खुतबात में वो बातें सब पेश करने की कोशिश करूंगा, लेकिन आपसे मैं ये अपील करूंगा, आप लोगों से ये अपील है मेरी कि इस रमज़ान के बाद भी हमारे लिए कोई प्लान होना चाहिए, रमज़ान के बाद भी हमारे लिए कोई दस्तूर होना चाहिए, रमज़ान के बाद भी हमारी कोशिश होनी चाहिए। कितने दूर दूर से, 2 किलो 3 किलो 5 किलोमीटर दूर से लोग आदमी पहले में आ जाता है, तो रमज़ान के बाद क्यों नहीं आ सकता वो। एक महीना आप मुसलसल सारे प्लान को आपने अमल किया, तो मेरे भाइयों 11 महीने में क्यों नहीं अमल कर सकते। ये ईमान की कमजोरी, ये सोच की कमजोरी, ये समझने की फिक्र हमारे जो है मेरे भाई एहसास से कमतरी के डब्बे में ले जाके डाल देता है। इसीलिए कहा गया है कि रह गया रस्म अजां बिलाली न रही, बस अब अजान की रस्म रह गई, अब हमारे पास बिलाल का जो कुव्वत और हिम्मत थी वो चीज़ें बाकी हमारे अंदर नहीं रह गई। इसलिए आज क्या होते, पहले सप में आने के वास्ते बच्चे और बड़े सब कोई, मैं पहले सप में खड़े हूँ, बाद लोग कहते मैं अकामत दूँ, बाद लोग कहते मैं अजान दूँ, अल्लाह के बंदे सब मुबारक है, लेकिन ये मुकाबला और ये सबकत सिर्फ रमज़ान में नहीं, रमज़ान के बाद भी होनी चाहिए। कितने सारे ऐसे लोग हैं पूछते हैं भाई खाने का पूजा रिजर्व है क्या, नहीं, वो आदमी तब्दील कर लेता है मैं मगरिब में या तो कोई इसी तरह शहर में। ये सब सारे मुकाबले मेरे भाइयों हमारे दिल के अंदर होनी चाहिए, और ये सिस्टम सिर्फ रमज़ान में नहीं, आप खाने वाले और पिलाने वालों में से असलाब का तरीका आप देखेंगे तो सिर्फ रमज़ान में नहीं, गैर रमज़ान में भी लगन लगा हुआ रहता था। सिर्फ आदमी रमजान में भूखा नहीं होता, सिर्फ आदमी रमजान में प्यासा नहीं होता, सिर्फ आदमी को रमजान में परेशानी नहीं रहती बल्कि साल की 11 महीने तक होते हैं। इसलिए मेरे भाइयों इन तीन तमाम चीजों के ऊपर हमारा दिमाग होना चाहिए। आइए हम इन बातों की तरफ खुद अपने आप में मुंह डाल करके सोचें, क्या हमने रमजान का हक अदा कर दिया, क्या हमने अपने आप से रमजान का हक अदा कर दिया। अगर कर दिए है तो उसका असर 11 महीने तक बाकी रहने चाहिए। अगर आपने रमजान का हक अदा कर दिए हैं तो उसका आखिरी फिर आइंदा रमजान तक उसका असर होना चाहिए। अगर नहीं कर सके हैं, और मेरे भाई नहीं कर सके और हरगिज नहीं कर सके, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से अभी 2-3 दिन जो लम्हा बाकी हैं उसमें तौबा करो, माफी मांगो और आइंदा संगीन बन जाओ, रंगीनी को खत्म कर दो। अल्लाह तबारक व तआला से मेरी दुआ है कि पाक परवरदिगार मौला करीम रब्बे जुल जलाल वल इकराम जो भी बातें कही गई हैं, ए अल्लाह हमें कहने से ज़्यादा और आप सबको सुनने से ज़्यादा उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा दें। इलाह आलमीन हमारी जो भी पिछली गलतियां आज तक भी दाएं बाएं चिपक के हैं, ए अल्लाह उन तमाम गलतियों से हम सबको अल्लाह तू बरी कर दे, अल्लाह तू पाक कर दे, अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम गलतियों से हम सबको निजात अता फरमा दे। इलाह आलमीन हम में से जो भाई अब तक रमज़ान के वो समा और वो सारी चीज़ें हासिल नहीं हुई हैं उन्हें अल्लाह तौबा करने की तौफीक नसीब अता फरमा। ए अल्लाह जो अब तक एक मरतबा भी, ए अल्लाह तू हमें जहन्नम की आग से बचा ले, अगर नहीं कहे हैं तो अल्लाह बार बार उन्हें कहने की तौफीक अता फरमा दे। मेरे भाइयों बड़ी सही हदीस है, दिमाग में आ गया, चंद जुमला बोल ही देता हूँ। अब्दुल्ला बिन जुदान, नाम कैसा है, अब्दुल्ला बिन जुदान, समझ रहे ना, कोई दस्तगिरी, कोई गौस, कोई पाशा नहीं, नाम क्या है, अब्दुल्ला बिन जुदान। क्यों
कितना अच्छा नाम है, अरे अल्लाह का नाम अब्दुल्लाह बिन जुदान। हदीस में आता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि वो आदमी खाना खिलाने वालों में से नंबर वन, लोगों के हेल्प करने वालों में से नंबर वन, दुनिया के अंदर जितने भी हेल्पिंग का काम होना चाहिए अब्दुल्लाह बिन जुदान, उन्होंने अपनी जिंदगी के अंदर सारे काम अंजाम दिया। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी जिंदगी में एक मर्तबा भी नहीं कहा रब्बि ग़फ़िरली ख़तियती यौमद्दीन, अपनी जिंदगी में एक बार भी नहीं कहा, एक बार भी नहीं कहा अल्लाह कयामत के दिन तू मुझे बख्श देना, अल्लाह कयामत के दिन तू मुझे माफ कर देना, अपनी जिंदगी में एक बार भी नहीं कहा। साहबे कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने पूछा अल्लाह के नबी ये सारे खिलाना पिलाना, कपड़े देना, लोगों के किट्टा देना और लोगों को हेल्प करना, क्या ये काम उसके लिए आएगा कल कयामत के दिन? अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाह की कसम ये सारे हेल्प और ये सारे एक्टिविटीज उसको जर्रा बराबर भी काम नहीं आएगा। क्यों? इतना सब कुछ करने के बाद जिंदगी में एक बार भी नहीं कहा रब्बिग़फ़िरली ख़तियती यौमद्दीन, ए अल्लाह तू मुझे माफ कर देना, एक बार भी नहीं कहा था उसने। अल्लाह तबारक व तआला के पास फंस गया। इसलिए मेरे भाई मांगो जन्नत को और अल्लाह रब्बुल आलमीन से माफी मांगो, कब्र से पनाह मांगो, आखरत के अजाब से पनाह मांगो, जहन्नम के अजाब से पनाह मांगो और अपने माँ बाप के हक में दुआएं करो। और जो दोस्त अहबाब हैं जो आपसे नफरत करते हैं, जिनको आपसे एलर्जी है, उनको जाके कहो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, आपका सामने वाला दोस्त मर गया है, मर गया नहीं जिंदा है लेकिन दिल मुर्दा है, उसका दिल क्या हो गया, अकड़ गया है। आप जिंदा हैं नर्म पढ़ो, मुर्दा आदमी अकड़ जाता है और जिंदा आदमी सुकड़ जाता है, जिंदा आदमी सुकड़ जाता है। इसलिए मेरे भाइयों जिंदा काम करने वालों में से बनो। अल्लाह तबारक व तआला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको, भाइयों को, बहनों को, बच्चों को और सारे माशरे और शहर वालों को और पूरी मिल्लत इस्लामिया को रब्बुल आलमीन इस रमज़ान के महीने की सादतों और बरकतों से ज़्यादा फ़ायदा उठाने वालों में से बनाए। और अल्लाह तबारक व तआला हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमाए और आइंदा रमज़ान के बाद ए अल्लाह दीन हनीफ का सही पैरवी करने वाला बनाए। वअक़ूलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइर मुस्लिमीन वआख़िरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल क़ुरान अज़ीम वनफ़अना वइय्याकुम बिल आयाति वज़िक्रिल हकीम इन्नहू तआला जव्वादुन करीम वलकुम रऊफ़ुर रहीम। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله ان الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اكبر والله يعلم ما تصنعون।